Hello friends, once again. So today we'll discuss about the compressor settle out pressure. What is it? Why we need to calculate, and why we need to understand the compressor settle out pressure. Okay, let's discuss in Hindi. एक्चुअली हम ये जानना चाहते हैं आज कि कंप्रेसर का सेटल आउट प्रेशर क्या होता है और सेटल आउट प्रेशर क्यों जानना ज़रूरी है और इसका क्या यूज़ है सेटल आउट प्रेशर का. ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कंप्रेसर का जो स्कीमेटिक मैंने बनाया. मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है एक्चुअली इस पर, लेकिन फिर भी मैंने ट्राई किया है अच्छा बनाने का. ठीक है, तो ये कंप्रेसर है और ये इसका मोटर है जो कंप्रेसर को ड्राइव कर रहा है. कंप्रेसर को मोटर से भी ड्राइव कर सकते हैं, कंप्रेसर को टरबाइन से भी ड्राइव कर सकते हैं. देयर आर मेनी ड्राइवर्स यूज्ड फॉर ड्राइविंग द कंप्रेसर. ठीक है, ये इसका सक्शन लाइन है, ये इसका डिस्चार्ज लाइन है. सक्शन लाइन में ये सक्शन वेसल होता है. ठीक है, ये डिस्चार्ज लाइन में डिस्चार्ज वेसल होता है और ये एक चेक वाल्व रहता है सक्शन लाइन में. तो यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से गैस आएगी. ये हमारा शट डाउन वाल्व है, ये आइसोलेशन के लिए होता है. ठीक है, और ये दूसरा तुम्हारा क्या है, ये चेक वाल्व है जिसे नॉन रिटर्न वाल्व भी बोलते हैं. मतलब अगर एक बार गैस इधर गई तो इधर से इधर नहीं आने देगा ये. ठीक है, और दूसरा यहाँ से फिर ये गैस आउट होती है इसमें सक्शन वेसल में नॉकआउट होके, ये फिर यहाँ पे सक्शन में इनलेट में आ जाती है कंप्रेसर में. फिर यहाँ से प्रेशराइज होके ये दूसरी डिस्चार्ज वेसल में जाती है और फिर डिस्चार्ज वेसल में नॉकआउट होके फिर इसकी जो गैस है वो फिर तुम्हारी डिस्चार्ज में जाती है. और ये तुम्हारा चेक वाल्व है. चेक वाल्व फिर वही काम करता है, इट विल अलाउ इन वन डायरेक्शन ऑफ द गैस फ्लो और दूसरी डायरेक्शन में अलाउ नहीं करेगा. और ये शट डाउन वाल्व है आइसोलेशन के लिए ड्यूरिंग एनी इमरजेंसी. ठीक है, इमरजेंसी, ये सेफ्टी इमरजेंसी हो सकती है, ऑपरेशन इमरजेंसी हो सकती है, और फायर एंड गैस इमरजेंसी हो सकती है, यूनिट मेंटेनेंस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं. ठीक है, फिर ये गैस जहाँ पे भी हमें भेजनी होती है वहाँ पे चली जाती है. अब इस पे सक्शन लाइन में एक ये BDV लगा होता है. ठीक है, तो ये जो BDV वाल्व की लाइन है, ब्लो डाउन वाल्व की लाइन है. ठीक है, वो मैंने तुम्हें समझाया पहले वीडियो में कि ब्लो डाउन क्या होता है. ठीक है, तो ये ब्लो डाउन वाल्व की जो लाइन है ये, तो इसमें आइसोलेशन वाल्व लगा होता है. नॉर्मली ये बॉल वाल्व टाइप का होता है, ऑन ऑफ वाल्व, और लॉक ओपन रहता है ये. ठीक है, ये मेंटेनेंस के लिए रहता है. फिर यहाँ पे ये तुम्हारा शट डाउन टाइप का वाल्व होता है, इसे हम ब्लो डाउन वाल्व बोलते हैं. ठीक है, ये भी बॉल वाल्व टाइप रहता है. इसके आगे जो लगा रहता है ये रिस्ट्रिक्शन ओरिफिस लगा होता है और ये फिर ये लाइन फ्लेयर में जाती है. ठीक है, तो ये रिस्ट्रिक्शन ओरिफिस क्या करता है कि मास फ्लो रेट को जो ब्लो डाउन के टाइम होगा उसे कंट्रोल करता है. ठीक है, वो इस वजह से भी लगाते हैं कि अगर हम नहीं लगाएंगे तो हो सकता है कि हमारे जो फ्लेयर हेडर का या सब हेडर का साइज़ है वो बहुत बड़ा हो जाए. तो इस वजह से क्या करते हैं कि रिस्ट्रिक्शन ओरिफिस भी लगाते हैं उसमें, जो ऑटोमेटिक ब्लो डाउन लाइन है. तो ये ऑटोमेटिक ब्लो डाउन क्या होता है कि जब भी शट डाउन होता है, इमरजेंसी शट डाउन होता है, तो ऑटोमेटिकली ये ब्लो डाउन वाल्व खुलता है. और क्या होता है कि ये, क्योंकि इसका जो ब्लो डाउन का खुलना होता है ये तुम्हारे मोटर से कनेक्टेड रहता है. मोटर से सिग्नल आ जाता है, मोटर ऑन है कि ऑफ हो गया, तो उसके हिसाब से ये तुम्हारा वर्क करता है BDV. ठीक है, तो मोटर जैसी ट्रिप, मतलब कंप्रेसर जैसी ट्रिप होता है तो वैसे ही ये ब्लो डाउन वाल्व खुलता है और कंप्रेसर को डिप्रेशराइज करता है. ठीक है, इमरजेंसी सिचुएशन में, सिर्फ जब इमरजेंसी शट डाउन होता है, यानी फायर एंड गैस डिटेक्शन सिस्टम होता है. क्योंकि इमरजेंसी शट डाउन के तीन लेवल होते हैं, मैंने पहले ही बताया है तुम्हें. पहला होता है तुम्हारा यूनिट शट डाउन, फिर दूसरा प्रोसेस शट डाउन, फिर तीसरा होता है तुम्हारा इमरजेंसी शट डाउन. तो इमरजेंसी शट डाउन में ही सिर्फ ये ब्लो डाउन वाल्व काम करता है. ठीक है, दूसरी जो लाइन है, ये एक और लाइन रहती है, इसको हम बोलते हैं मैनुअल ब्लो डाउन वाल्व लाइन, मैनुअल ब्लो डाउन लाइन. तो मैनुअल ब्लो डाउन लाइन में भी क्या होता है कि एक तुम्हारा आइसोलेशन वाल्व होता है, ये भी बॉल वाल्व टाइप का रहता है, और ये तुम्हारा लेकिन ग्लोब वाल्व टाइप का होता है दूसरा. ठीक है, तो मैनुअल ब्लो डाउन या डिप्रेशराइजेशन बोलेंगे, तो इसका भी पर्पज़ सेम होता है जो ये करता है, लेकिन ये ऑटोमेटिक होता है. इसमें से विदिन 15 मिनट में प्रेशर को 7 बार लेके आना होता है, मतलब 100 PSI लेना पड़ता है इस पूरे सिस्टम का प्रेशर. लेकिन जो ये फ्लेयर लाइन है, ये मैनुअल ब्लो डाउन लाइन है, ये मेंटेनेंस के टाइम ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम लोग. जब मतलब हमें किसी भी कोई कंप्रेसर में फॉल्ट हो गया और कंप्रेसर को बंद करना है, ठीक है, तो वो मैनुअल बंद करेंगे उसको. ठीक है,
और बंद करने के बाद हम क्या करेंगे कि इस पूरे कंप्रेसर को डिप्रेसाइज करेंगे टिल एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। क्योंकि हमें क्या करना है कि इसको कोई पार्ट खोलना होगा या कुछ भी करना होगा, ठीक है, तो उसको डिप्रेसाइज कर देंगे। उसको डिप्रेसाइज करने के लिए मैनुअल ब्लो डाउन करते हैं, और ये मैनुअल ब्लो डाउन कंट्रोल्ड वे में होता है। इसको आप 1 घंटे में भी कर सकते हो, 2 घंटे में भी कर सकते हो, 15 मिनट में, 20 मिनट में, 30 मिनट में, जो भी, मतलब टाइम डिपेंड करता है कि आप किस रेट से इसको डिप्रेसाइज करना चाहते हो। और वो जो रेट डिपेंड करती है वो आपका टेम्परेचर किस रेट से फॉल होता है और कौन सा मटेरियल आप इसका ब्लो डाउन लाइन का यूज कर रहे हो, तो वो उसके हिसाब से होता है। तो वो मैंने कंप्रेसर ब्लो डाउन के वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है कि इसका क्या, किस तरह से ब्लो डाउन करते हैं, मैनुअल ब्लो डाउन, और उसकी रेट क्या होनी चाहिए, टेम्परेचर कैसे ड्रॉप होता है, और फिर उस मटेरियल सिलेक्शन कैसे अफेक्टेड होता है, ठीक है। तो वो उसके हिसाब से इसको मैनुअल डिप्रेसाइज कर सकते हैं। तो डिप्रेसाइजेशन इस वजह से कहते हैं क्योंकि हम इसे मैनुअली कंट्रोल करते हैं, और इसका जो फाइनल प्रेशर होता है सिस्टम का वो हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेके जाते हैं। ब्लो डाउन डिप्रेशराइजेशन में मैंने पहले ही बताया है कि यही डिफरेंस है कि ब्लो डाउन विद इन 15 मिनट में आपका सिस्टम का प्रेशर 7 बार लेके जाता है, मतलब 100 PSI लेके जाता है। वेयर एज इन डिप्रेशराइजेशन इट्स ऑपरेशन मेंटेनेंस एक्टिविटी, जहाँ पे आप मैनुअली उसको डिप्रेसाइज करते हो, ठीक है। और डिप्रेसाइज करने के लिए आप ये जो ग्लोब वाल्व है इससे कंट्रोल्ड वे में इसकी ओपनिंग करके आप उसको सिस्टम को डिप्रेसाइज करते हो, ठीक है। इस पे वैसे ये PSV भी माउंटेड होता है, ठीक है। अब जो ये PSV का जो सेट प्रेशर रहता है वो सेट प्रेशर सेम होता है जो इस सिस्टम का, ये जो लाइन होती है और ये पूरा कंप्रेसर सिस्टम होता है, इसकी लाइन का डिजाइन प्रेशर होता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं अल्टीमेट सेफ्टी आइटम और सेकंड लेयर ऑफ प्रोटेक्शन और अल्टीमेट लेयर ऑफ प्रोटेक्शन। दिस हैज़ टू बी ए मैकेनिकल आइटम। वो PSV मैकेनिकल आइटम है, क्योंकि अगर फायर हो गया और ये सब कुछ काम नहीं किया, ब्लो डाउन और ये फ्लेयर सिस्टम, तो उस टाइम पे क्या होगा, ये PSV में तो सारा मैकेनिकल है, तो फायर होने से भी ये कुछ होने वाला नहीं। तो उस टाइम पे ये ही जो अब अपना अल्टीमेट प्रोटेक्शन सिस्टम है PSV, वो ओपन होगा और इस पर पूरे जो हमारे प्रोसेस और पाइपिंग के इक्विपमेंट हैं उनको सेव करेगा, जिससे कि इसके अंदर प्रेशर ना रहे और इसके अंदर कोई इन्वेंटरी गैस ना रहे, जिससे बर्स्ट आउट ना हो गर्म होने पे और गैस के ब्लास्ट होने पे, ठीक है। तो ये PSV पॉप हो जाता है। तो ये PSV नॉर्मल शटडाउन में ये PSV पॉप नहीं होता है, क्योंकि नॉर्मल शटडाउन में क्या होता है कि जैसे ही शटडाउन होता है तो ये बंद होंगे ये दोनों वाल्व, और बंद होने के बाद ये एंटी सर्ज वाल्व खुल जाएगा, और एंटी सर्ज वाल्व खुल के क्या होगा, ये प्रेशर को इक्वलाइज करेगा इस पूरे लूप में, और वो जो इक्वलाइज प्रेशर होता है उसी को हम सेटल आउट प्रेशर बोलते हैं, ठीक है। और वो उस सेटल आउट प्रेशर के वो ही इनिशियल प्रेशर होता है मैनुअल डिप्रेसाइजेशन के लिए, ठीक है, और ऑटोमेटिक ब्लो डाउन के लिए भी। क्योंकि क्या होगा, जैसे कि हमारा इमरजेंसी शटडाउन हुआ, इमरजेंसी शटडाउन मतलब फायर एंड गैस डिटेक्ट हुआ प्लांट में कहीं भी, और उससे क्या होगा, ये कंप्रेसर ट्रिप होगा, ट्रिप होते ही ये वाला वाल्व और ये वाला वाल्व दोनों बंद होने पे क्या होगा, ये तो नॉर्मली ये बंद ही रहते हैं, ये BDV बंद रहता है, ये वाला वाल्व भी बंद रहता है, ठीक है। तो सारा सिस्टम क्लोज है, ठीक है। तो बंद होते ही क्या होगा, हमारा ये जो एंटी सर्ज वाल्व है ये प्रेशर को इक्वलाइज करेगा दोनों साइड में, और जो इक्वलाइज होकर जो प्रेशर आता है दोनों साइड में उसी को हम सेटल आउट प्रेशर बोलते हैं। अब उस सेटल आउट प्रेशर को जानना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि उसी के बेसिस पे हम ब्लो डाउन लाइन का साइज़ और रिस्ट्रिक्शन ओरिफिस और जो मैनुअल ब्लो डाउन लाइन का साइज़ और उसका ओरिफिस वो सारा डिज़ाइन करते हैं, और ये चेक करते हैं कि कितनी देर में हमारा सिस्टम का हमारा प्रेशर इमरजेंसी ब्लो डाउन में 7 बार लेके आएगा 100 PSI, और कौन सा मटेरियल हमें चूज करना है। तो कंप्रेसर सेटल आउट प्रेशर हमारा बहुत यूज़फुल होता है कंप्रेसर की स्टडी में, जैसे ब्लो डाउन रिलीफ सिस्टम उस सब की स्टडी में बहुत यूज़फुल रहता है, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, वो कैलकुलेट करने के लिए आप एक्सेल शीट भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
पहले एक्सेल सीट यूज करनी पड़ेगी। रफली कैलकुलेशन आप मैनुअल भी कर सकते हो विदाउट यूजिंग द एस्पेन हाइसिस, ठीक है। अगर आपको एस्पेन हाइसिस यूज करना है तो आपको डायनामिक डिप्रेसाइजेशन यूटिलिटी यूज करनी पड़ेगी इसके लिए। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा सिमुलेशन का, वो डिटेल बना देंगे, जिसमें आपको मैं सिखा दूंगा कि कैसे हम एस्पेन हाइसिस की डायनामिक यूटिलिटी यूज करके, डायनामिक डिप्रेसाइजेशन यूटिलिटी यूज़ करके हम कंप्रेसर का सेटल आउट प्रेशर कैलकुलेट कर सकते हैं। क्योंकि जब हम कंप्रेसर की ब्लो डाउन स्टडी करते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है कि हमें सबसे पहले कंप्रेसर का सेटल आउट प्रेशर ही कैलकुलेट करना पड़ता है, फिर उस इनिशियल प्रेशर से हम ब्लो डाउन स्टडी करते हैं और तब जाके कहीं हमारी ब्लो डाउन स्टडी कंप्लीट होती है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करते हैं हम, अब ये देखो पहले सक्शन साइड ले लेंगे। अब जैसे ही यहाँ पे बंद हुआ तो यानी कि हमारा जो ये सिस्टम है वो यहाँ से लेके यहाँ तक का वॉल्यूम और हाफ ऑफ द वॉल्यूम ऑफ दिस कंप्रेसर चैम्बर वो हम सक्शन साइड में सेलेक्ट कर लेंगे, मतलब वो कैलकुलेट कर लेंगे। मतलब इस लाइन का वॉल्यूम कितना है, इस वेसल का वॉल्यूम कितना है, इसका वॉल्यूम कितना है, ठीक है, इस लाइन का वॉल्यूम कितना है और इसका आधा वॉल्यूम, ठीक है, इस चैम्बर का ये जो कंप्रेसर का जो इंटरनल बॉडी होती है इसका आधा वॉल्यूम, ठीक है। तो ये सक्शन का हो जाएगा। ऐसे ही हमारा, तो इसको हम V1 मान लेंगे, ये एट प्रेशर P1 और टेम्परेचर T1 है, ठीक है। ऐसे ही इसका वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे, हाफ ऑफ दिस, और इस पाइपिंग का पूरा वॉल्यूम, यहाँ का वॉल्यूम, ये पाइपिंग का वॉल्यूम और यहाँ तक चेक वाल्व तक, ठीक है। चेक वाल्व तक ही करेंगे, अप स्ट्रीम ऑफ चेक वाल्व, यहाँ पे डाउन स्ट्रीम ऑफ चेक वाल्व तक करेंगे, ठीक है। और ये लाइन का सेक्शन में यहाँ तक का वॉल्यूम जोड़ेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये रिसाइकिल वाल्व है, यहाँ तक का वॉल्यूम जोड़ेंगे, इसमें यहाँ तक का वॉल्यूम जोड़ेंगे। ऐसी डिस्चार्ज में हम क्या करेंगे वो मैंने बता दिया, हाफ ऑफ दिस वॉल्यूम, ये वॉल्यूम, ये वॉल्यूम और ये वॉल्यूम और यहाँ तक वॉल्यूम, और ये यहाँ से यहाँ तक का वॉल्यूम और ये यहाँ से यहाँ तक का वॉल्यूम। ये तो इस वॉल्यूम को हम V2 मान लेंगे और ये प्रेशर P2 पे है। अब हमें कंप्रेसर का सेटल आउट मैनुअल रफली कैसे कैलकुलेट करना है वो ऐसे हो जाएगा, SOP मीन सेटल आउट प्रेशर इक्वल टू PSOP, मैंने ऐसे डिनोट किया। तो इसमें क्या करेंगे हम P1 प्रेशर लेंगे जो हमारा ये है, और जो हमारा इन्वेंट्री का वॉल्यूम सक्शन में आया वो V1 मान लिया और इसको टोटल वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, प्लस ऐसे करके P2, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय V2 जो हमारा डिस्चार्ज का इन्वेंट्री वॉल्यूम आया V2 डिवाइड बाय टोटल सक्शन और डिस्चार्ज इन्वेंट्री वॉल्यूम, ऐसे कर देंगे। और जो ये प्रेशर निकल के आएगा वो रफली आपके जो सिमुलेशन होगी, ब्लो डाउन स्टडी होगी, उसके अप्रॉक्सीमेट आ जाएगा कैलकुलेट होके, ठीक है। तो आप रफ आइडिया लगा सकते हो, लेकिन जब हम डिज़ाइन करते, ब्लो डाउन स्टडी करते तो कंप्रेस तो मैनुअल नहीं करके देते, वो हम जनरल आइडिया लगाते हैं। बाकी तो ये फीड के लिए, कंसेप्ट स्टडी के लिए उस टाइम पे हम लोग ऐसा यूज कर सकते हैं कि पाइपिंग का क्या रफली साइज़ होगा, क्या कंप्रेसर का सेटल आउट प्रेशर होगा। लेकिन जब डिटेल्ड और फाइनल स्टडी करते हैं तो उस टाइम पे हमें पूरा हाइसिस से करके देना पड़ता है और रिपोर्ट बनानी पड़ती है, ठीक है। अब जो ये प्रेशर कैलकुलेट होके आता है वही हमारा प्रेशर होता है इनिशियल प्रेशर फॉर ब्लो डाउन और डिप्रेसाइजेशन स्टडी। तो मुझे लग रहा है कि आपको कंप्रेसर सेटल आउट प्रेशर समझ में आ गया होगा, क्यों कैलकुलेट करते हैं, क्या होता है कंप्रेसर सेटल आउट और क्या यूज़ होता है इसका, ठीक है। थैंक यू वेरी मच।